الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المطهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين فالحمد لله رب العالمين آئیے بلا تاخیر میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس کا ترجمہ کرنے سے قبل والی کائنات وجہ تخلیق کائنات مقصد کائنات مقصود کائنات حضور اکرم نور مجسم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس و مطہر و منور و معظم میں درود شریف کا نذرانہ بانداز غلامانہ پیش کریں پڑھیں باواز بلند اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و نبینا و حبیبنا مولانا محمد و علی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا بے حرمت ارواح انبیاء مدد پے محمد و محمود و مصطفیٰ مدد برائے پنجتن پاک چار یار نبی بے برکت ہما ارواح اولیاء مدد غوث اعظم بمن بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد حضرات گرامی آج کی خانقاہ اصلاح و شریف کی مبارک محفل جو کی بزرگان دین اولیاء اللہ کے نام سے منسوب ہے اور خصوصت کے ساتھ سلطان الاولیاء سردار اولیاء محبوب سبحانی قرب ربانی شہباز لا مکانی اندیل نورانی بفیض روحانی سیدنا شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی کے نام سے منسوب ہے اتنی اعلیٰ شان ہے ان کی کہ شیخ سعدی شیرازی فرماتے ہیں کہ غوث اعظم درمیان اولیاء چو محمد درمیان انبیاء غوث اعظم کا مقام اتنا بلند ہے اولیاء اکرام میں جس طریقے سے سرکار کا مقام تمام انبیاء اور رسول اعظم کے درمیان اور اللہ کا بے پناہ کرم اور احسان ہے کہ جس خانقاہ سے ہم اور آپ وابستہ ہیں یہ خانقاہ بھی غوث پاک کی اولاد ہے آل رسول ہیں اولاد غوث پاک ہیں الحمدللہ دعا کریں کہ اللہ اس خانقاہ کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے حضور صاحب سجادہ کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے حضرات گرامی جب سیدنا شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی کی ولادت ہونے والی تھی تو شب ولادت میں ولادت کی رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غوث پاک کے والد گرامی کے خواب میں تشریف لائے سید ابو صالح موسیٰ جنگی دوست کے خواب میں تشریف لائے اور ارشاد فرمایا اے ابو صالح موسیٰ جنگی دوست تمہارا معاملہ یہ ہے کہ اللہ تمہیں ایسا بیٹا عطا کرے گا جو تمام اولیاء کا سردار تھا جو تمام اولیاء کا سردار تھا حضرات گرامی بڑی شان نرالی ہے سیدنا شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی اور مدرسے کے طلبہ اکرام بھی موجود ہیں بڑی تیزی کے ساتھ 10 منٹ میں گفتگو ختم کرنے کی کوشش کروں گا یاد رکھیں باادب بانصیب باادب بانصیب اور بے ادب بے نصیب تو آپ جب یہاں پر آئیں تو خانقاہ میں ادب کے ساتھ یہاں پر چلیں تو ادب کے ساتھ چلیں آستانے پر جائیں تو ادب کے ساتھ جائیں جب صاحبِ سجادہ سے ملاقات کریں تو ادب کے ساتھ ملاقات کریں چونکہ ادب کا معاملہ یہ ہے ادب کا ہیشت زیرِ آسماں از عرش نازک تر نفس کم کردہ میں آئے جنید و بایزید جب ولایت کے تاجدار جنید و بایزید جیسے اولیاء اکرام بھی مقامِ ادب میں حاضر ہوتے تو اپنی سانسوں کو روک لیتے کہ کہیں مقامِ ادب میں بے ادبی نہ اتنا زیادہ خیال رکھا جاتا تھا اور جب بس اسی پر گفتگو بھی ختم کروں گا تیزی کے ساتھ ادب ایسی چیز ہے کہ جب بندہ ادب کرتا ہے تو وہ نوازا جاتا ہے جب آپ ادب کریں گے تو نوازے جائیں گے شاگرد استاد کا ادب کرے گا تو نوازا جائے گا بیٹا اپنے باپ کا ادب کرے گا تو نوازا جائے گا مرید اپنے پیر کا ادب کرے گا تو نوازا جائے گا حد تو یہ ہے کہ چھوٹا بھائی اپنے بڑے بھائی کا ادب کرے گا تو نوازا جائے گا چھوٹی بہن اپنے بڑی بہن کا ادب کرے تو نوازی جائے گی اس لیے کہ یہ سسٹم اللہ نے بنایا ہے کہ جب چھوٹا بڑے کا ادب کرے گا تو اللہ اسے نوازے گا
और ये तारीख रही खुद जिनका तذکرہ करने के लिए हम यहां पर इकट्ठा हैं। महबूब सुभानी खुद रब्बानी का दौर ये तो बहुत लंबा चौड़ा तफसील के साथ बयान करने का है, लेकिन मैं उसे शॉर्ट में सिर्फ एक वाकया बयान करता हूं। तालिब इल्मी का दौर, जब आप अपने घर से जीलान से निकलकर बगदाद की सरजमीन पर गए और रास्ते में जो वाकया पेश आए वो आप जानते हैं कि रास्ते में रहज़रों ने लूटा और लूटने के बाद जब महबूब सुभानी के पास पहुंचे तो ऐसी सच्चाई का नमूना आपने पेश किया कि पूरे का पूरा काफिला आपके हाथ पर तौबा करता होगा। सच्चाई की दुनिया, महबूब सुभानी बगदाद की सरजमीन पर है, तालिब इल्मी का दौर, और तालिब इल्मी के दौर में आप बाकायदा अपने असाज़ा से इल्मे दीन हासिल भी करते थे और साथ ही साथ जब वक्त मिलता था तो अपने साथियों के साथ आप बगदाद की सरजमीन पर बड़े बड़े औलिया इकराम की बारगाह में भी हाजिर हाजिर फैज लेने के लिए हाजिर हुआ करते थे। एक मर्तबा आप लोगों ने मशवरा किया जिनमें तीन लोग थे, एक तालिब इल्म का नाम था हजरत अब्दुल्ला शामी, दूसरे का नाम था इब्ने सफा और तीसरे थे अब्दुल कादिर जीलानी। तीनों लोगों ने प्रोग्राम बनाया कि हमें एक ऐसे बुजुर्ग की मुलाकात के लिए जाना है जिनके बारे में मामला ये है कि वो अपनी खानकाह में अपनी मसनद पर जब चाहते हैं आते हैं और जब चाहते हैं चले जाते हैं। लोग आकर बैठे रहते हैं उनके इंतजार में, वो तशरीफ लाते हैं और अचानक गायब भी हो जाते हैं। अपने वक्त के बहुत बड़े वली हैं, लोग उनको गौस भी कहते थे, अपने वक्त का कुतुब भी कहते थे। और महबूब सुभानी खुद रब्बानी ने तालिब इल्मी के दौर में आपस में मशवरा किया कि हम लोग जाएं, लेकिन जब निकलने लगे तो हजरत अब्दुल्ला शामी जो थे उन्होंने इरादा किया कि मैं जाऊंगा तो देखूंगा कि उनका मामला क्या। इब्ने सफा जो था उसने इरादा किया कि मैं जाऊंगा तो कुछ सवालात ऐसे करूंगा, देखता हूं बुजुर्ग तो बड़े मशहूर हैं, क्या उनके पास इल्म भी है जो मेरे सवाल का जवाब दे सके। और अब्दुल कादिर जिलानी की जैसी तरबियत हुई थी अच्छे माँ बाप की निगरानी में, आपका इरादा ये था कि मैं जाऊंगा तो एक अल्लाह वाले के चेहरे की ज़ियारत करूंगा, उनकी इज्जत करूंगा, उसके बाद वापस। तीन लोग थे, अलग अलग तीनों की फिक्र थी। अब्दुल्ला शामी का ख्याल ये था कि इब्ने सफा जब सवाल करेगा तो वो बुजुर्ग जवाब कैसे देते हैं, मैं देखूंगा कि जवाब दे सकते हैं कि नहीं दे सकते। इब्ने सफा का इरादा ये था कि मैं सवाल करूंगा, देखता हूँ इल्म है कि नहीं उनके पास। और गौसे पाक का इरादा ये था कि मैं जाऊंगा तो सिर्फ देखूंगा, बुजुर्ग की ज़ियारत करूंगा और ज़ियारत करके अदब के साथ वापस चला। तीनों लोग गए, उनकी खानकाह में पहुंचे। जब खानकाह में पहुंचे तो देखते क्या है कि जिस मसनद पर आप तशरीफ रखते हैं उस मसनद पर आप मौजूद ही नहीं, आप वहां पर नहीं। तीनों लोग बैठ गए इंतजार में, थोड़ी देर के बाद देखा अचानक शान बड़ी निराली थी, अपने वक्त के कुतुब थे। जब अपनी मसनद पर आए तो बड़े जलाल के आलम में थे। जलाल के आलम में आपने फरमाया कि तुमने इब्ने सफा जो है वो आ गया। इब्ने सफा को बुलाया, आगे आने के बाद जब वो आगे आया तो आप फरमाते हैं कि तू मेरे पास सवाल करने के लिए आया है, सुन तेरा सवाल ये है और उसका जवाब ये है। लेकिन सुन, तेरा इरादा था कि तू अल्लाह वालों को नापने के लिए आया था, उनके इल्म का अंदाजा करने के लिए आया था। तू जब निकला था तो तेरे दिल में अदब नहीं था बल्कि बेअदबी का इरादा था। अब सुन, मैं देख रहा हूँ आने वाले वक्त में अनकरीब तू कुफ्र की मंजिल पर काफिर हो जाएगा, तू कुफ्र के करीब पहुंच जाएगा। उसके बाद अब्दुल्ला शामी से कहा, अब्दुल्ला शामी तू भी आया है इसलिए कि इब्ने सफा जब मुझसे सवाल करेगा तो मैं जवाब दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा ये देखने के लिए आया है। सुन, तेरा मामला ये है कि तू दौलत के अंदर इस तरीके से डूब जाएगा कि तेरी कान की लो तक दौलत ही दौलत होगी, तू इसी में बिल्कुल तबाह हो बर्बाद। उसके बाद दोनों इब्ने सफा और अब्दुल्ला शामी से जब बात की तो जलाल का आलम था, लेकिन जैसे ही अब्दुल कादिर जिलानी के चेहरे पर नजर पड़ी तो वो जलाल जमाल में बदल गया। वो जलाल जमाल में बदल जाता है, अंदाज बदल जाता है। उसके बाद कहते हैं, ए अब्दुल कादिर जिलानी, तुम तो आए हो तो सिर्फ इस बारगाह के अदब के लिए आए हो और ये अदब अल्लाह को इतना पसंद है। सुनो, अनकरीब एक ऐसा वक्त आएगा कि बगदाद की जामा मस्जिद में तुम्हारे लिए मिंबर लगाया जाएगा और उसी मिंबर पर तू बैठ करके ये इरशाद फरमाएगा, कदमी हाजही अला रतबते कुल्ले वली अल्लाह। और जिस मिंबर पर तू बैठेगा उस जामा मस्जिद में न जाने कितने अब्दाल हाजिर होंगे, न जाने कितने अत्ताब हाजिर
होंगे, न जाने कितने औलिया हाजिर होंगे, न जाने कितने सालहीन हाजिर होंगे, वो तेरा इरशाद होगा। कदमी हाथी अला रखते कुल्ले वलीउल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है। और ऐ अब्दुल कादिर जिलानी, जब तू ये ऐलान करेगा तो अपने वक्त के जितने औलिया होंगे वो सब तेरे कदमों में अपनी गर्दन को झुका झुका तारीख शाहिद है। अब्दुल कादिर जिलानी का अदब अल्लाह को पसंद आया और उसे बगदाद की सरजमीन पर वो दौर आया कि बगदाद का शहंशाह महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी बगदाद की जामा मस्जिद में बैठता है। बैठने के बाद ऐलान करता है, एक कैफियत तारी होती है, जबान से जुमला निकलता है, कदमी हाजी अला रब्बते कुल्ले वलीउल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है। तारीख शाहिद है, शेख अली हैती भी मौजूद थे, न जाने कितने औलिया इकबार मौजूद थे। जैसे गौसे पाक की जबान से जुमला निकला, तमाम औलिया ने अपनी गर्दन को झुका दी, सब ने झुका दिया, और जिसने जिसने झुकाया सबके सब नवाजे गए, सबको अल्लाह ने ऊंचा मकाम अता किया। लेकिन जब ये आवाज गूंजी तो अल्लाह ने उस आवाज में ऐसी चमक और ऐसी ताकत और ऐसा पावर पैदा कर दिया था कि सिर्फ बगदाद की जामा मस्जिद के अंदर वो आवाज नहीं थी, बल्कि जहां जहां दुनिया में औलिया इकराम थे उन तमाम औलिया इकराम के कानों तक वो आवाज पहुंची। कब्र के अंदर से वहां भी आवाज पहुंची, जो जमीन के ऊपर से वहां तक पहुंची। यहाँ तक कि तारीख में आता है जब अब्दुल कादिर जिलानी ने बगदाद की जामा मस्जिद में बैठ कर ये ऐलान किया, तो ये ऐलान आवाज बढ़ते बढ़ते खुरासान की पहाड़ी में गार के अंदर बैठे हुए गयासुद्दीन के बेटे मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी तक पहुंच पहुंच बड़ी तेजी के साथ, बस अदब पर थोड़ी देर, चार मिनट में खत्म करने वाला हूं। अदब बगदाद के शहंशाह ने ऐलान किया बगदाद की जामा मस्जिद, और जब ऐलान हुआ बगदाद की जामा मस्जिद में तो खुरासान की पहाड़ी में गार के अंदर बैठे हुए मोइनुद्दीन चिश्ती ने अदब के साथ उसे कबूल किया। आप खड़े हो गए, हाथ बांध करके अर्ज करते हैं, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, आप फरमाते हैं कि आपका कदम मेरी गर्दन पर है, ये आपका फरमाने आलीशान है, लेकिन ये आपकी आजिज़ी है, आपकी इंकसारी है, लेकिन मेरे एतबार से ये आपकी शायान शान है, आपका ये ऐलान आपने तो कहा कि आपका कदम गर्दन पर है, तमाम औलिया इकराम के गर्दन पर है, और इस एतबार से मैं मोइनुद्दीन चिश्ती भी वली तो मेरी गर्दन पर है, लेकिन आपने कहा, लेकिन मुझे ये ऐलान जमा नहीं, आपकी शायान शान नहीं, बल्कि अदब के साथ खड़े हुए। याद रखिएगा, जब जब छोटा बड़ों का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब शागिर्द उस्ताद का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब बेटा बाप का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब मुरीद पीर का अदब करता है नवाजा जाता है। अब्दुल कादिर जिलानी ने बगदाद की जामा मस्जिद में ऐलान किया, कदमी हल हाजी अला रब्बते कुल्ले वलीउल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है। मोइनुद्दीन चिश्ती ने उसे सुना, सुनने के बाद अदब के साथ खड़े हुए, अर्ज किया, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, आपने कहा कि आपका कदम मेरी गर्दन पर है, लेकिन ये आपकी शायन शान नहीं, ये तो आपकी आजिज़ी है, ये आपकी इंकसारी है, आप कहते हैं कि आपका कदम मेरी गर्दन पर है, नहीं नहीं, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, आपका मकाम तो इतना बुलंद है, अल्लाह ने आपको इतना नवाजा है, आपने फरमाया कि गर्दन पर है, नहीं नहीं, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, आपके कदम का आलम तो ये है, बल्कि मेरे सर पर भी आपका कदम है, मेरी आंखों मेरे सर पर भी आपका कदम है, मेरी आंखों पर भी आपका कदम है। तारीख शाहिद है कि जब मोइनुद्दीन चिश्ती ने अदब के साथ बारगाहे गौसे पाक में ये नजराना पेश किया, आप फरमाते हैं ये आवाज सुनी अब्दुल कादिर जिलानी ने, औलिया की मौजूदगी में कहा कि मैंने ऐलान किया, मेरे फरमान पर तमाम औलिया इकराम ने अदब के साथ अमल किया, लेकिन गयासुद्दीन का बेटा मोइनुद्दीन दूसरों पर सबकत ले वो आगे निकल गया, और ऐसा आगे निकला कि अल्लाह को उसकी अदा इतनी पसंद आई कि इसी अदब की बुनियाद पर अल्लाह ने मोइनुद्दीन चिश्ती को हिंदुस्तान का राजा, हिंदुस्तान की बादशाह, हिंदुस्तान का बादशाह बना। जब जब छोटा बड़ों का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब शागिर्द उस्ताद का अदब करता है नवाजा जाता है,
जब जब बेटा बाप का अदब करता है नवाजा जाता है। बस एक बात तेजी के साथ, अब्दुल कादिर जीलानी के फरमान पर अमल किया किसने? मोइनुद्दीन चिश्ती ने। और ये आवाज वहां तक पहुंची, फिर मोइनुद्दीन चिश्ती ने जब कहा तो वो आवाज बगदाद तक पहुंची। हम तो औलिया इकराम के बारे में अकीदा रखने वाले हैं कि वो जहां तक चाहते हैं अल्लाह ने जो पावर उन्हें अता किया है अपनी पावर से, अल्लाह के अता किए हुए पावर से अपनी आवाज जब चाहे जहां चाहे वहां पहुंचा दिया। और जिसकी बात सुनना चाहे सुन लेते। हमें ये हाल है खिदमतगारों का, सरकार का आलम क्या होगा? ये हाल है खिदमतगारों का, सरकार का आलम क्या होगा? अभी प्रोग्राम खत्म होगा, हुजूर मुअज्जम या सलातो सलाम पढ़ेंगे, और हम लोग पढ़ते हैं तो कुछ लोगों को तकलीफ होती है, जो बारह बारह मिलाकर उनको बड़ी टेंशन होती है यार, पढ़ते हैं पता नहीं सरकार सुनते कि नहीं सुनते। सुनो, हम तो पढ़ते हैं तो अंदाज ये होता है, हम यहाँ से पुकारे वो वहां से सुने, मुस्तफा की समात पे लाखों सलाम, मुस्तफा की समात पे लाखों सलाम, गौसे आजम इमाम तुका वनुका जलवे शाने कुदरत पे लाखों सलाम। जब जब छोटा बड़ों का अदब करता है नवाजा जाता है, बस इसी पर। अब ये बात बढ़ती चली गई, अब्दुल कादिर जिलानी के फरमान पर अमल किया किसने? मोइनुद्दीन चिश्ती ने, वो नवाजे गए। ये दौर चलता रहा और ये कयामत तक के लिए जुमला, यानी कयामत तक कोई भी वली होगा कभी है या 100 साल बाद वली होगा, उसकी गर्दन पर भी मेरे गौसे पाक का कदम कदम सब सब कयामत तक जितने भी औलिया अल्लाह होंगे सबकी गर्दन पर मेरे गौसे पाक का कदम। अब ये जुमला चलता रहा दौर आया बरेली के इमाम इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत इमाम अहमद रजा खान फाजले बरेली, जब आला हजरत का दौर आया और गौसे पाक के इस फरमान को सुना कि आपका कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, बरेली का इमाम बारगाहे गौसे इमाम में खिराज अकीदत पेश करते हुए इस अंदाज में बाकायदा अशआर की सूरत में खिराज अकीदत पेश करता है, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, वाह क्या मर्तबा, ए गौसे वाला तेरा ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा सर भला, क्या कोई जाने की है कैसा तेरा औलिया मन से है आंखें वो। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, जब उस तलवे की शान बयान की आगे भी और भी बयान किया, सारे अफ्ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरे वाला, और जो अदब ना करे कहे कि नहीं मेरे गर्दन पर वली हो और कहे कि मेरे गर्दन पर गौसे पाक का कदम नहीं, तो फिर उसकी गर्दन पर खंजीर का कदम होता तारीख शाहिद अल अमा कहर है, ए गौस वो तीखा तेरा मर के भी चैन से सोता नहीं मारा, मर के भी चैन से सोता नहीं मारा तेरा। जब इस अंदाज में इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत ने गौसे पाक की शान बयान की और अदब किया, अल्लाह को इतनी अदा पसंद आई कि खुद महबूबे सुभानी कुतबे रब्बानी इरशाद फरमाते हैं, अब्दुल कादिर जिलानी का इरशाद है कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर मेरा नायब इमाम अहमद रजा, हिंदुस्तान की सरजमीन पर मेरा नायब इमाम अहमद रजा, ये फरमाते हैं कौन? अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, जब जब छोटा बड़ों का अदब करता है नवाजा जाता है, शागिर्द उस्ताद का अदब करता है नवाजा जाता है, मुरीद पीर का अदब करता है नवाजा जाता है, बेटा बाप का अदब करता है नवाजा जाता है। बस आखिरी जुमला तकरीर खत्म होने वाली, याद रखेंगे लेकिन अदब करेंगे, इसलिए कि बाअदब बानसीब, बेअदब तो इंशाअल्लाह नियत कर लें कि हमेशा शागिर्द हैं तो अपने उस्ताद का अदब करेंगे, बेटे हैं तो अपने माँ बाप का अदब करेंगे, छोटा भाई है अगर आप तो बड़े भाई का अदब करेंगे, ये आपको करना है, मुरीद है तो हमेशा अपने शेख अपने पीर का अदब करें, ठीक है? अब देखिए यही जुमला चलता रहा, मोइनुद्दीन चिश्ती ने अदब किया, गौसे पाक ने अदब किया, तो कितनी बशारत उनको मिली, मोइनुद्दीन चिश्ती ने अदब किया, अल्लाह ने इतना नवाजा, इमाम अहमद रजा खान फाजले बरेलवी ने अदब किया, कितना नवाजे गए। अब बात आ गई, जुमला चलता रहा, कदमी हाजी इला रकबे कुल वली इल्ला, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, जुमला चलता रहा चलते चलते ये जुमला पहुंचा बरेली के इमाम के शहजादे मुस्तफा रजा खान तक। आखिरी जुमला तक खत्म होने वाला, किस तक पहुंचा? बुलंद आवाज से बोलिए, हुजूर मुफ्ती आजम हिंद,
और ये भी आपको मैं बता दूं बड़ी जिम्मेदारी के साथ, ये वही हुजूर मुफ्ती आजम हिंद हैं जिन्होंने हुजूर साहिब सज्जादा अल्लामा डॉक्टर सैयद राशिद मियां साहब को किबला को पटना की सरजमीन पर बचपन में बड़ी दुआओं से और उनकी तो बड़ी करामतें हैं। उनका मामला तो ये था कि निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। ये मामला थे उस बरेली के इमाम के शहजादे थे। तकवे में लाजवाब, फतवे में लाजवाब, इल्म में लाजवाब, अमल में लाजवाब, सूरत में लाजवाब, सीरत में लाजवाब, जिस एंगल की साविय से आप देखें मुफ्ती आजम हिंद लाजवाब नजर आ। अब जब ये जुमला चलता रहा, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, तो बाप ने तो अदब किया था, इमाम अहमद रजा खान ने अदब किया, उन्हें भी परवाना मिला कि मेरा नायब अहमद रजा है। लेकिन जब ये जुमला पहुंचा मुस्तफा रजा खान तक, हुजूर मुफ्ती आजम हिंद तक, कि मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, तो जानते हैं मुफ्ती आजम हिंद ने क्या किया? बस ये जुमला सुने, तकरीर करें, मुफ्ती आजम हिंद ने क्या किया बता दें, सुन रहे हैं? हां तो उठा के बता दें, सुन रहे हैं आप? एक बार के लब्बैक या गौसे आज़म, मुफ्ती आज़म, आपका कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, ये जुमला चल रहा था कयामत तक चलता रहे। अब मुफ्ती आज़म हिंद को भी अल्लाह ने विलायत अता की। जब वली कोई बनता है तब उसे इस जुमले का एहसास होता है, इस जुमले का एहसास वही करता है जो वली बनता है। जो वली नहीं तो उसको एहसास कहां से होगा, क्योंकि ये कदम वलियों की गर्दन पर पड़ता है, आम लोगों के अंदर का थोड़ी पड़ता है। जब जब मुफ्ती आजम हिंद को अल्लाह ने वो दौलत अता की, तो वो जुमला निगाहों के सामने, मेरा ये कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है। जैसे ही वो जुमला निगाहों के सामने आया, अदब में सर को झुकाया, लेकिन जानते हैं क्या कहा? छोटा बड़ों का अदब करता है नवाजा जाता है, उस्ताद का अदब शागिर्द करता है नवाजा जाता है, बेटा बाप का अदब करता है नवाजा जाता है, मुरीद पीर का अदब करता है नवाजा जाता है। बात आ गई मुफ्ती आजम हिंद की, मुस्तफा रजा खान की, वही बरेली है, इमाम अहमद रजा खान का शहजादा है, नाम है मुफ्ती आजम हिंद, मुस्तफा रजा खान। जब गौसे पाक के इस फरमाने आली शान पर नजर पड़ी कि मेरा एक कदम तमाम औलिया इकराम की गर्दन पर है, बरेली के शहजादा, बरेली की खानकाह का इमाम का वो शहजादा मुस्तफा रजा खान अदब के साथ बारगाह गौसे माब में अदब के साथ ये नजराना पेश करता है। या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, या अब्दुल कादिर जिलानी, आप फरमाते हैं कि आपका कदम औलिया इकराम की गर्दन पर है, इस एतबार से मेरी गर्दन पर भी आपका कदम है, लेकिन नहीं नहीं, आपकी शान तो बड़ी आला है, आपका मकाम तो बहुत आला है, आपका मर्तबा तो बहुत आला है। आप कहते हैं कि आपका कदम मेरी गर्दन पर है, नहीं नहीं, आपका कदम मेरी गर्दन पर नहीं, ये दिल, ये जिगर, ये आँख है, ये सर है, जहां जाओ रहो। सिर्फ ये नहीं कि मेरी गर्दन पर नहीं, बरेली के इमाम का शहजादा कहता है, ये दिल, ये जिगर, ये आंखें, ये सर है, या सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जहां चाहो रहो। जब इस अंदाज में अदब हुआ ना, तो जानते हैं फिर उसके बाद परवाना क्या मिला? मोइनुद्दीन चिश्ती ने अदब किया, नवाजे गए हिंदुस्तान की बादशाहत मिली। इमाम अहमद रजा खान ने अदब किया, नवाजे गए नायबे गौसे आजम बन गए। और जब जब मुस्तफा रजा खान मुफ्ती आजम हिंद ने गौसे पाक का अदब किया, तो अल्लाह ने ऐसा करम किया कि मुफ्ती आजम को हम शबीह गौसे आजम का, हम शबीह गौसे आजम, उधर नायबे गौसे आजम, इधर हम शबीह गौसे आजम। जब जब छोटा बड़ा अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब शागिर्द उस्ताद का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब बेटा बाप का अदब करता है नवाजा जाता है, जब जब मुरीद अपने पीर का अदब करता है नवाजा जाता है। बस इसी अदब के साथ गुफ्तगू खत्म करता हूँ, अदब के साथ आप आए हैं, अदब के साथ रहें, खानकाह में जब तक रहें अदब का दामन न छोड़े, नमाज की पाबंदी करते रहें, एक दूसरे के साथ अदब के साथ पेश आएं, बड़ों का अदब करें, और घर में जाएं तब भी इस बात का ख्याल रखें, जब आप अदब करेंगे तो अल्लाह आपको बहुत नवाजेगा और गौसे पाक का फैजान भी आपको मिलेगा। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि हम सबको सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी के और सरकार सराहौजी के फैजान से मालामाल फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वअतूबु इलैह। खड़े हो जाएं, सलाम।